स्वागत है आप सबका हमारे YouTube चैनल एग्ज़ाम लॉग पर। हम एक बार फिर से हाजिर हुए हैं आपके सामने आज के करंट अफेयर के साथ। तो आइए शुरुआत करते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन से। हु वोन द स्काफ अवार्ड 2018? स्काफ पुरस्कार 2018 किसने जीता है? दोस्तों इसका आंसर होगा ज्योति सलहेर। जैसा आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, मैं आपको स्काफ की फुल फॉर्म बता दे रहा हूँ। सिजोफ्रेनिया रिसर्च फाउंडेशन, ये अवार्ड मीडिया के क्षेत्र में मेंटल हेल्थ पर अपनी रिपोर्ट लिखने वालों को दिया जाता है। सलहेर जी ने ये अवार्ड किसानों की आत्महत्या और उनके परिवारों पर इसके कारण मेंटल हेल्थ पर पड़ने वाले प्रभाव के ऊपर रिपोर्ट तैयार करने के लिए ये अवार्ड मिला है। आगे बढ़ते हैं। व्हाट इज़ द पोजीशन ऑफ इंडिया इन एविएशन मार्केट? विमानन बाजार में भारत की स्थिति क्या है? दोस्तों इसका आंसर होगा 7th रैंक। ये पोजीशन IATA इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन द्वारा डिसाइड है, जो 2024 तक 3rd नंबर पर आने की संभावना है। IATA ने प्रिडिक्शन के अकॉर्डिंग 2037 तक 572 मिलियन पैसेंजर में से 414 मिलियन एयर ट्रांसपोर्ट यूज़ करेंगे। आगे बढ़ते हैं। विच कंट्री अपॉइंटेड इट्स फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट? किस देश ने अपनी पहली महिला को प्रेसिडेंट के रूप में चुना है? दोस्तों इसका आंसर होगा इथोपिया ने, और यहाँ की प्रेसिडेंट सहल वर्क जेवडेबजी बन गई हैं। इथोपियन के प्रधानमंत्री ने एक नई कैबिनेट का गठन किया जिसमें इसका आधा भाग महिलाएं थी। इन्होंने डिसीजन लिया कि यहाँ के पुराने राष्ट्रपति मिलाथू तस्मे को हटाकर जेवडेजी को राष्ट्रपति बनाया जाए। मैं आपको बता दूं कि यहाँ की कैपिटल अदीस अबाबा है और यहाँ की करेंसी इथोपियन बीर है। आगे बढ़ते हैं। व्हाट इज़ द प्लान ऑफ इंडियन टेलीकॉम इंडस्ट्री फॉर नेक्स्ट 1 ईयर? अगले 1 साल के लिए भारतीय दूरसंचार उद्योग की नई योजना क्या है? दोस्तों इसका आंसर होगा 1 मिलियन वाईफाई हॉटस्पॉट। टेलीकॉम मिनिस्टर मनोज सिन्हा ने कहा है कि दिसंबर 2019 तक इंडिया में 1 मिलियन वाईफाई हॉटस्पॉट होंगे, जिनके लिए भारत वाईफाई इंटरऑपरेबल प्लेटफॉर्म होगा। आगे बढ़ते हैं। Who got the Sakharov Prize for this year by European Parliament? इस साल यूरोपियन संसद द्वारा साखारोव पुरस्कार किसने प्राप्त किया है? दोस्तों इसका आंसर होगा ओलेग सेंटसोव ने। ये प्राइज़ उन लोगों को मिलता है जो मानवाधिकार और विचारों की फ्रीडम के लिए अपनी जान समर्पित कर देते हैं। ओलेग सेंटसोव एक यूक्रेनी फिल्म निर्माता हैं जो मूल रूप से क्रीमिया के निवासी हैं। क्रीमिया पर रूस के कब्जे के बाद इनको आतंकवादी एक्टिविटियों में शामिल होने के कारण 20 साल के लिए जेल में बंद कर दिया था। मैं आपको बता दूं कि क्रीमिया की कैपिटल सिम्फेरोपोल है और यहाँ की करेंसी रूबेल है, और जिक्र यूक्रेन का भी हुआ है तो यहाँ की कैपिटल हेरिविनिया है और करेंसी कीव है। आगे बढ़ते हैं। हु रिसेंटली फाइन्स ऑन फेसबुक फॉर डाटा ब्रीच? हाल ही में डाटा ब्रेक के लिए फेसबुक पर किसने जुर्माना लगाया है? दोस्तों इसका आंसर होगा यूके वॉचडॉग ने। यूके वॉचडॉग जो कि एक टीवी सीरीज है, इसने FB पर डाटा लीक होने के कारण 6,44,000 का जुर्माना किया है। Who won the 3rd टाइटल इन राइफल फॉर नेशनल सिलेक्शन ट्रायल्स? राष्ट्रीय चयन परीक्षणों में राइफल के तीसरा खिताब किसने जीता है? दोस्तों इसका आंसर होगा पारुल कुमार। डॉक्टर करणी सिंह रेंज में पारुल कुमार ने एशियन गेम्स सिल्वर मेडलिस्ट और ओलंपियन संजीव राजपूत को हराकर ये मेडल जीता है। आगे बढ़ते हैं। Who won its फर्स्ट नेहरू सब जूनियर हॉकी टाइटल? किसने अपना पहला नेहरू उप जूनियर हॉकी खिताब जीता है? दोस्तों इसका आंसर होगा गुरु गोविंद सिंह स्पोर्ट्स लखनऊ ने। ये मैच SS हाई स्कूल झारखंड और GGC लखनऊ के बीच दिल्ली के शिवाजी स्टेडियम में हुआ था, और इस टूर्नामेंट में अजय यादव को बेस्ट प्लेयर घोषित किया गया है। अभी आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर एक आई बटन दिख रहा होगा, जिसके ऊपर क्लिक करके आप हमारी बाकी वीडियोज़ भी देख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। विच टीम बिकम नंबर 1 टीम इन फीफा रैंकिंग? फीफा रैंकिंग में कौन सी टीम नंबर 1 टीम बन गई है? दोस्तों इसका आंसर होगा बेल्जियम। बेल्जियम ने 1733 अंक प्राप्त करके टॉप स्थान हासिल किया है, जबकि वर्ल्ड कप विजेता फ्रांस 732 अंकों के साथ 2nd नंबर पर रहा है। भारत की रैंक में कोई बदलाव नहीं है, वह पहले की तरह 97वें नंबर पर है। आगे बढ़ते हैं। दोस्तों ये आज का हमारा आखिरी क्वेश्चन है।
who will be awarded by World Agriculture Prize Institute by the Indian Council of Food and Agriculture ICFA। भारतीय कृषि पुरस्कार संस्थान द्वारा विश्व कृषि पुरस्कार संस्थान किसे सम्मानित किया गया है? दोस्तों इसका आंसर होगा MS स्वामीनाथन। ये पुरस्कार उपराष्ट्रपति द्वारा दिल्ली के विज्ञान भवन में दिया गया। ये अवार्ड ICFA द्वारा उन लोगों को दिया जाता है जिन्होंने कृषि के द्वारा ह्यूमैनिटी को सर्व किया हो। दोस्तों ये थे हमारी तरफ से आज के करंट अफेयर के क्वेश्चन। उम्मीद करता हूँ आपको काफ़ी पसंद आ रहे होंगे। प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू, हैव ए नाइस डे।